Hey, what's up guys? तो आज हम लोग रिव्यू करने जा रहे हैं पोट्रोनिक्स का इस प्योर साउंड प्रो 3 का जो 10 वाट का स्पीकर है, लेकिन सुनने से लगेगा नहीं कि ये 10 वाट का स्पीकर है। तो आइए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये रहा आपका बॉक्स। तो इसके फीचर्स जान लेते हैं। वायरलेस मतलब ब्लूटूथ है, FM रेडियो भी है, USB पोर्ट भी है, ऑक्स इन भी है। इसके साथ आपको कंपनी 1 ईयर का वारंटी देगा। और आप इधर देख सकते हो जैसे ब्लूटूथ 5 वर्जन है और भी सारे फीचर्स हैं, जैसे 2500 का mAh का बैटरी है, 6 से 7 घंटा इसका प्लेबैक टाइमिंग है जो कि बहुत ही अच्छा है। तो अब ओवरऑल इसका रिव्यू करते हैं। इसको ओपन करते हैं अब कैसा है। बहुत ही अच्छी पैकिंग है इसकी। देख लेते हैं मेन स्पीकर कैसा है। वाह, ये इसका छोटा भाई है, इसका भी कभी रिव्यू करेंगे। तो इसका साउंड सुन लेते हैं। यहाँ पे आपको इंडिकेट मिल जाएगा कैसे क्या होगा। तो अब सुनते हैं इसका साउंड कैसा है। तो ये फुल साउंड हो गया। इमेजिन द साउंड। वाओ, तो आते हैं दूसरा गाना सुन के देखते हैं कैसा बेस है। हाय नखरा तेरा नी हाई रेटेड गब्बरू नु मारे नी मुंडे पागल हो गए ने तेरे गिन गिन लक दे हुलारे नी हाय नखरा तेरा नी हाई रेटेड गब्बरू नु मारे नी मुंडे पागल हो गए ने अखा ना तू सवाल कर गई। तो आते हैं मेन फीचर्स इसके प्राइस पे। तो इसका प्राइस बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों। इसका प्राइस ऑनलाइन में 3000 रुपये है और ये ऑफलाइन में आपके निजी नज़दीकी स्टोर में इससे कम में मिल जाएंगे। तो प्लीज़ एक बार इसे लेकर ट्राई ज़रूर करें। थैंक यू।